अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब के लिए किसी भी किस्म की इमेजेस, साउंड इफ़ेक्ट्स या आपको वीडियोस चाहिए हो वो भी कॉपीराइट फ्री, जिससे आपको कोई कॉपीराइट क्लेम ना आए और जिससे आपकी मोनेटाइजेशन पर कोई भी असर ना हो और आपका कंटेंट जेन्युइन रहे, तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। नहीं, उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर न्यू आने वाली अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहले आपने आ जाना जी गूगल क्रोम पर। यहाँ पर आके आपने टाइप करना है pixabay.com। जैसे ही आप pixabay.com टाइप करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट शो होगी, तो आपने पहली वेबसाइट पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा और यहाँ पर आपको बहुत सी पिक्चर और इमेजेस देखने को मिल जाएगी। अब जो भी प्रोजेक्ट आप इस्तेमाल कर रहे हैं और जिस भी प्रोजेक्ट के लिए आपको कोई भी इमेज चाहिए तो आपने जहाँ पर सर्च टैब बना हुआ आपने उस पर सर्च कर लेना है। जैसे अब आपको अगर चाहिए जी नेचर के बारे में कोई भी पिक्चर, तो यहाँ पर आपने नेचर टाइप कर लेना है, देन आपने इसको सर्च कर लेना है। तो ये देख सकते हैं कि नेचर के हवाले से इसने बहुत सी पिक्चर हमें सुजेस्ट कर दी। यहाँ पर अगर हमें कोई भी पिक्चर डाउनलोड करनी है तो हमें उस पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आप राइट साइड पे देख सकते हैं पिक्साबे लाइसेंस फ्री फॉर कमर्शियल यूज, नो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। तो यहाँ पर लिखा है फ्री डाउनलोड। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये रेजोल्यूशन मांगेगा। जिस भी रेजोल्यूशन में आप इसे डाउनलोड करना चाहें आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं वीडियोस की जानिब। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन शो हो रहा है इमेजेस, आपने इस पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन शो हो रहा है वीडियोस, तो आपने उस पर क्लिक कर लेना है। अब आपको जिस भी किस्म की वीडियोस चाहिए आपने सर्च टैब पे जाके सर्च कर लेनी है। जैसे मुझे वीडियो चाहिए जी लैपटॉप के बारे में, तो हमने यहाँ पर टाइप किया लैपटॉप, देन हमने सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर लैपटॉप के मुतल्लिक बहुत सी वीडियोस हमारे सामने आ जाएंगी। जो भी वीडियो आप डाउनलोड करना चाहें उस पर आपने क्लिक कर लेना है। जैसे मैंने इमेजेस के बारे में बताया, तो यहाँ पर इसका लाइसेंस देख लेना है, फ्री फॉर कमर्शियल यूज़, नो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। सो आपने इसे फ्री में डाउनलोड कर लेना है। अब हम चलते हैं जी साउंड इफ़ेक्ट्स की तरफ। जहाँ पर सर्च टैब बना हुआ है यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको शो हो रहा है साउंड इफ़ेक्ट्स, आपने उस पर क्लिक कर लेना है। और जिस भी किस्म का आपको साउंड इफ़ेक्ट चाहिए आप यहाँ पर वो क्वेरीज लिखेंगे तो ये आपको साउंड इफ़ेक्ट्स सुजेस्ट कर देगा। जैसे हमें चाहिए जी टाइपिंग का साउंड इफेक्ट चाहिए, तो हमने यहाँ पर टाइपिंग टाइप किया और देन हमने सर्च कर लिया। तो ये टाइपिंग के मुतालिक हमें कुछ फ्री साउंड सुजेस्ट कर देगा। जो नीचे वाले साउंड हैं वो प्रीमियम है, लेकिन जो ऊपर वाले हैं वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। इमेजेस, वीडियोस एंड साउंड इफेक्ट्स, नो कॉपीराइट इशू, बिल्कुल फ्री में आप यहाँ pixabay.com से आप हासिल कर सकते हैं। तो कैसी लगी आज की वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में अपने राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड